अजरबैजान के साथ आर्मेनिया का जो भी तनाव चलते रहता है, जैसे कि भी कुछ दिनों पहले ही दोनों एक दूसरे पर सीज फायर एग्रीमेंट का उल्लंघन करने का आरोप लगा रहे थे और फिर उसके बाद से फिर से तनाव बढ़ गया था। तो अब इसी बीच इकोनॉमिक टाइम्स की तरफ से एक लेटेस्ट रिपोर्ट जारी की गई है और जिसके मुताबिक आर्मेनिया ने भारत के साथ करीब 2000 करोड़ रुपए तक की कीमत वाला एक गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है। और रिपोर्ट्स के मुताबिक ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ये इस महीने की शुरुआत में साइन किया गया था और इस कॉन्ट्रैक्ट के तहत रिक्वायरमेंट के आधार पर जो भी मिलिट्री इक्विपमेंट है वो फास्ट ट्रैक बेसिस पर सप्लाई किए जाएंगे और इसलिए आने वाले महीनों में इसकी सप्लाई शुरू हो जाएगी। अब बात करते हैं कि इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर क्या क्या चीजें सप्लाई होने वाली हैं। तो सबसे पहला है पिनाका मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर सिस्टम, जो कि ऑलरेडी इंडियन आर्मी की सर्विस में मौजूद है और अब ये पहली बार किसी दूसरी कंट्री को एक्सपोर्ट किया जाएगा, यानी कि भारत के स्वदेशी पिनाका रॉकेट सिस्टम्स का पहला एक्सपोर्ट ऑर्डर भी है।